दोस्तों आज अपने पास आया एक क्वेड। इसके अंदर दिक्कत है कि इंजन के अंदर साउंड आ रहा है और इसकी हेड गैस्केट उड़ गई थी। तो कहीं पे कस्टमर ने इंजन करवाया तो इंजन की साउंड तो नहीं मिटी, लेकिन जो हेड की प्रॉब्लम थी वो मिट गई। तो अब कस्टमर लेके आया, इसकी दिक्कत हो गई, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो स्टार्ट होने का कारण हम दिखाएंगे आप लोगों को। पहले इसकी गाड़ी की फिटिंग खोलते हैं कि हम इसकी फिटिंग खोल रहे हैं। फिटिंग खोलने के बाद दिखाएंगे इसके अंदर मतलब कंसर्न क्या है, किस वजह से गाड़ी बंद हो गई, क्यों स्टार्ट नहीं हो रही। क्योंकि गाड़ी के अंदर बिल्कुल भी पिकअप नहीं बन रहा और ना ही इसके अंदर प्रेशर है। सलब मार रहे हैं तो बिल्कुल सलब फ्री जा रहा है, जैसे कि इसकी टाइमिंग आउट हो या फिर इसमें वाल बैंड हो। तो हमने ये खोल लिए हैं, ये देख सकते हो आप लोग, पिस्टन है, पिस्टन के ऊपर वालों के निशान पड़ रहे हैं। इसके वाल बैंड हो गए, क्योंकि वाल बैंड हो इसकी टाइमिंग आउट से। कस्टमर ने कहीं पे खींच के धक्का मरवाया था टोचन करके, और उसके कारण इसकी टाइमिंग उछट के लग गई और इसके वाल बैंड हो गए। उसके कारण गाड़ी के अंदर दिक्कत आ रही हो। जो इंजन की साउंड थी ये आप देख सकते हो, ये इसकी टुकड़ी है, जो क्रैंक की कनेक्टिंग रोड की टुकड़ी आती है, ये बिल्कुल सीज हो गई। इसके कारण आवाज़